बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन आज रात और कल जुमेरात के रोज़ पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, बलई सिंध, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर ज्वालाबारी का भी इम्कान है। इस दौरान चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश भी मुतवक्किया है। तफसीलात के मुताबिक कल पंजाब में जुमेरात के रोज़ भक्कर, मियांवाली, डीजी खान, मुल्तान, सरगोदा, जोहराबाद, खुशाब, बहावलपुर, बहावलनगर, लिया, फैसलाबाद, सहीवाल, लाहौर, कसूर, गोजरावाला, गुजरात, सियालकोट, रावलपिंडी, जहलम, अटक, चिकवाल, मर्री और गलियात में आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान मर्री, गलियात, सियालकोट, नारोवाल, गोजरावाला, गुजरात और लाहौर में मूसलाधार बारिश, ज्वालाबारी का भी इम्कान है। नाजरीन, सिंध की बात की जाए तो कल जुमेरात के रोज़ सिंध के बेशतर इजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। ताहम सक्खर, लाड़काना, जैकबाबाद और कराची और गिरदनवा में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। नाजरीन, बलोचिस्तान की बात की जाए तो कल जुमेरात के रोज़ बलोचिस्तान के बेशतर इजला में मौसम खुश्क रहेगा। ताहम बारखान, मूसा खेल, लसबेला, खुशदार और गिरदनवा में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। और आखिर में खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए तो कल जुमेरात के रोज़ दीर, सवात, चित्राल, कोहिस्तान, मानसहरा, बालाकोट, बटग्राम, एबटाबाद और मालाकंड, हरीपुर, पिशावर, चारसुदा, नौशहरा, सवाबी, मर्दान, बाजोड़, कर्राम, वजीरिस्तान, कोहाट, बन्नू, टांक, करक और डेरा इस्माइल खान में आंधी झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान चंद मकामात पर ज्वालाबारी और मूसलाधार बारिश भी मुतवक्किया है। इसके साथ ही नाजरीन इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।